खांसी की परेशानी से राहत देने वाले लाजवाब सूप। जुकाम के कारण काफी परेशानी होती है, लेकिन घबराइए मत। कुछ आसान घरेलू नुस्खे हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं। पहला है टमाटो सूप। टमाटर का यह सूप ना सिर्फ स्वादिष्ट होता है, बल्कि इसमें विटामिन सी भी भरपूर होता है, जो इम्यूनिटी को बढ़ाता है और खांसी से लड़ने में मदद करता है। दूसरा है वेजिटेबल सूप। यह सूप विटामिन और मिनरल्स का खजाना है। पालक और ब्रोकली जैसी सब्जियां इसमें इम्यूनिटी को बढ़ाती हैं और खांसी के लिए बहुत फायदेमंद है। तीसरा है दाल सूप। दाल में प्रोटीन और फाइबर होता है, जो शरीर को पोषण देता है। हल्दी और अदरक जैसे मसाले इसमें सूजन कम करते हैं और खांसी में राहत देते हैं। ये है वो लाजवाब सूप जो आपकी खांसी की परेशानी को दूर कर सकते हैं। इन सूप्स को घर में बनाना बहुत आसान है। अगर आपकी खांसी बहुत तेज हो जाती है तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। धन्यवाद।